ये भाई ने कमेंट किया कि आपके बाइक पर कौन सा सिलेंसर लगा है। तो भाई मेरे बाइक पर लगा हुआ है ये KYH अटलस होंडा का। बड़ा प्यारा सिलेंसर है, बड़े मज़े का साउंड है। ये भी मैं आपको इसका साउंड टेस्ट करवाता हूँ। बड़ा प्यारा साउंड है इसका। मेरे ख्याल से इसमें एक ही क्वालिटी आती है। तो जी ये हमारे होंडे का साउंड है। सब कमेंट्स में लाजमी बताएं आपको साउंड कैसा लगा।